एक दिन की बात है। एक छोटी सी चिड़िया एक शाखा पर बैठी सुंदर गीत गा रही थी। तेज हवा आई और पक्षी उड़ गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने अपने पंख फड़फड़ाए और फिर से गाते हुए वापस शाखा की ओर उड़ गया। हवा फिर आई और पक्षी फिर उड़ गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वह अपना गीत गाता हुआ वापस उड़ता रहा। आखिरकार हवा रुकी और पक्षी का गाना सभी को सुनाई दिया।